मेरे नबी ने फरमाया, चंद बातें मेरी मान लो, दुनिया भी तुम्हारी है, आखिरत भी तुम्हारी। पहली बात, सिद्क़ हदीस है, हमेशा सच बोलना, झूठ ना बोलना। दूसरी बात, हिफ्ज़ अमानत है, किसी को धोखा ना देना, दो नंबरी ना करना। तीसरी चीज़, हुस्न खलीक़त है, अपने अखलाक अच्छे कर। अगर आप अपनी ज़बान पे काबू पा लेते हैं तो बहुत आला अखलाक। चौथी बात फरमाई, इफ़्फ़तुन फ़ी तौमतिन, रिज़्क़ हलाल कमाना, हराम न कमाना। हराम ज़्यादा होगा, हलाल थोड़ा होगा, इम्तिहान है।